तो गाइज आ गया है न्यू ट्रेंड। चलिए सीखते हैं कि हम इस वीडियो को कैसे बनाएंगे। सबसे पहले आपको ज़रूरत पड़ेगी काइनमास्टर एप्लीकेशन की। आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद गाइज वही पुराना सिस्टम, आपको यही वाला फ्रेम चूज़ करना है 9.16, क्योंकि टिकटॉक पर अपलोड करना है। तो ये वाला फ्रेम चूज़ करने के बाद हम चलेंगे सीधा मीडिया पे। मीडिया में जाने से पहले आप एक वीडियो शूट कर लेना। ये वाला जो वीडियो है यहाँ पे मैंने शूट करके मतलब बना के अपने कैमरे से रिकॉर्ड करके यहाँ पे ऐड किया हुआ है। ये वाला जो वीडियो आपको ऐसा कुछ एक्टिंग मारते हुए शूट करना, चलते हुए आना है और ऐसा एक गोली चला देना है आसमान में बस, और वहीं पे रुक जाना है। तो जहाँ पे आप रुके हुए आप देख रहे हो ये पोजीशन जहाँ पे आप खड़े हुए हो, यही वाला पोजीशन आपको पकड़ लेना है। जहाँ पे आप रुके हुए हो बिल्कुल उसी पोजीशन पर आपको लेना है स्क्रीनशॉट। तो इसी पे क्लिक करेंगे, ये वाला जो ऑप्शन है स्क्रीनशॉट वाला, इस पर क्लिक करेंगे, कैप्चर एंड सेव कर देंगे। तो कैप्चर एंड सेव करते ही आपके मोबाइल में ये फ़ोटो सेव हो जाएगा, स्क्रीनशॉट ले लेगा। तो हम मीडिया में चल के दिखा देते हैं, ये फ़ोटो यहाँ पे कैप्चर में सेव हो जाएगा। तो इस फोटो को आपको करना क्या, इसका PNG कटिंग कर लेना है। तो अगर आपको PNG कटिंग नहीं आता है तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, वो वीडियो जाके देख लेना, वहाँ पे मैंने बताया है कि PNG कटिंग कैसे करते हैं। ये जो PNG कटिंग मैं आपसे करवा रहा हूँ बहुत ही ज़्यादा आपको ये काम आने वाला है आगे चल के। जब वीडियो हम बनाएंगे तो ये आपके काम में आएगा। तो आप इसको PNG कटिंग कर लेना। PNG कटिंग करने के बाद चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्टिंग पॉइंट पर आएंगे और चलेंगे लेयर वाले ऑप्शन पर, और यहाँ पे मीडिया वाला ऑप्शन जो दिख रहा है इस पर हम क्लिक कर लेंगे। जिसके में मीडिया वाला ऑप्शन नहीं आता है भाई, आप मोबाइल चेंज कर दो, आपके मोबाइल में प्रोसेसिंग या रैम कम है, इसके लिए नहीं आता है। तो आपको ये एरोप्लेन ग्रीन स्क्रीन वाला वीडियो जो दिख रहा है आपको इसको ऐड कर लेना है डाउनलोड करके। तो इसका लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से इसको डाउनलोड करके यहाँ पे ऐड कर लेना। तो यहाँ पे ऐड करने के बाद हम इसको जूम कर देंगे, ज़्यादा जूम करना है ताकि एरोप्लेन दिख सके, क्योंकि हम इसका ग्रीन कलर हाइड करेंगे। तो ग्रीन कलर हाइड करने के लिए ऑप्शन में जाना है और क्रोमा की वाले ऑप्शन पर आपको आ जाना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे की कलर ग्रीन ही रहना चाहिए, चेक कर लेना है। ग्रीन रहेगा तो ओके, कोई बात नहीं। उसके बाद इसको कर देना है इनेबल। इनेबल करते ही क्या होगा, ग्रीन कलर हाइड हो जाएगा। यहाँ पे थोड़ा सा सेटिंग करना है, आप थोड़ा सा सेटिंग कर लेना। अगर आपको सेटिंग नहीं आ रहा है तो आप मेरा कॉपी कर लेना। जैसा कि आप देख रहे हैं ये जो सेकंड वाला, इसको मैं कितना रख रहा हूँ, सेकंड वाले को मैं रख रहा हूँ 32 पॉइंट पे और फर्स्ट वाले को मैं रख रहा हूँ 67 पॉइंट पे। तो आप मेरा कॉपी कर लेना, वही उतना ही हाइड हो जाएगा। अगर आप नहीं सेटिंग कर पा रहे हो तो यहाँ पे ये हाइड हो चुका है ग्रीन कलर। अभी हम क्या करेंगे, इसको छोटा कर देंगे। इसको जो है हमारा एरोप्लेन छोटा करके यहाँ पे आसमान जो दिख रहा है उसमें हम सेटिंग फिट कर देंगे, बोले तो इसको एडजस्ट कर देंगे वहाँ पर। तो भाई लोग इसको उसी हिसाब से छोटा करना जिस हिसाब से आपके वीडियो में स्काई दिख रहा हो, स्काई बोले तो आसमान दिख रहा हो, जिस हिसाब से उसी हिसाब से इसको कर देना छोटा। तो यहाँ पर मैं इतना छोटा कर देता हूँ इसको और इतना फिट कर देता हूँ। इतना फिट करने के बाद आप देखेंगे कि हमारा वीडियो कैसा बना है। हमारा ये एरोप्लेन अभी फिट हो चुका है आसमान में। अब हम वीडियो को करके देखते हैं प्ले कि कुछ ऐसा बन चुका है हमारा वीडियो। आप देख रहे हो यहाँ पे आसमान में हवाई जहाज फिट हो चुका है। अब बारी है स्क्रीनशॉट लगाने की। तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट जो हमने आपसे PNG कटिंग करवाया था, तो वो आपको पिक्चर लेना जो आपने पिक्सार्ट से PNG कटिंग किया हुआ है, तो आपको पिक्सार्ट से पिक्चर यहाँ पे ऐड करना है। तो इस पोजीशन को पकड़ना है, जैसे ही आप गोली चलाते हो उस पोजीशन पर आ जाना है। वीडियो के लेयर को थोड़ा जूम कर लेंगे और जैसे ही आप गोली चला लेते हो और स्टॉप हो जाते हो वही पोजीशन पकड़ना है और लेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर से जाना है मीडिया वाले ऑप्शन पर और वही PNG कटिंग वाला जो फ़ोटो हमने आपसे कट करवाया था वो फ़ोटो ऐड कर लेना है। वो फ़ोटो ऐड करने के बाद आपको क्या करना है, जहाँ पे आप रियल में खड़े हो उसी के साइज़ से मैच करा लेना है, क्योंकि अगर वही साइज़ में रहेगा तो रियल लगेगा, आपको छोटा बड़ा नहीं रहना है। तो जहाँ पे आप खड़े हो रियल में वही उसी के ऊपर आपको अपना फ़ोटो लेकर आना है और उतना ही जूम कर देना है और उसी पे बिल्कुल सेट कर देना है, वही साइज़ एकदम कर लेना है। वो साइज़ जब आपका हो जाएगा एकदम फिट, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसका डुप्लीकेट कर देना है। जैसे ये वाला फ़ोटो है इस पर क्लिक करेंगे, यही फ़ोटो वाले लेयर पे हमको क्लिक करना है। जो फ़ोटो हमने यहाँ पर ऐड किया है, ये जो लेयर एक दिख रहा है आपको फ़ोटो वाला, इसी पे क्लिक करना है लेयर वाले फ़ोटो पे। और यहाँ साइड में आपको दिख ही रहा होगा ये लेयर वाले फ़ोटो पे क्लिक करके 3 डॉट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, इसको कर देना है डुप्लीकेट। जैसे आप इसको डुप्लीकेट करते हो यहाँ पर ये 2 फ़ोटो हो जाएगा। आप देख रहे हो दोनों फ़ोटो उसी के एक दूसरे के ऊपर है, 2 फ़ोटो हो चुका है यहाँ पर। अब हम क्या करेंगे, ये पहला वाला जो लेयर वाला फ़ोटो है, जो पहला फ़ोटो हमने ऐड किया था, एक लेयर पे क्लिक करना है, कोई भी लेयर या फ़ोटो वाला लेयर एक पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद चाबी वाला जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर क्लिक कर देना है। चाबी वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको अपने पोजीशन को थोड़ा सा आगे बढ़ाना है। ये जो फोटो वाला पोजीशन है हल्का सा आगे लेना है और यहाँ पे
चाबी वाले ऑप्शन पे क्लिक करके रखना है और ये प्लस कर देना है। यहाँ पर एक पॉइंट प्लस करने के बाद अपने फ़ोटो को खिसका के इधर कर लेना है। आप देख रहे हो, अपने फ़ोटो को ऐसा खिसकाना है और इस साइड कर लेना है। इस साइड करने के बाद जब ये हो जाएगा तो यहाँ पे जो हमने एक और डुप्लीकेट किया था इसी का दूसरा वाला फ़ोटो, उस वाले लेयर पे आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद फिर से हमको चाबी वाले ऑप्शन पर जाना है और चाबी वाले ऑप्शन पर जाने के बाद यहाँ पे वही वाला पॉइंट पकड़ना है। वो वाला पॉइंट जो हमने उस फोटो में जहाँ पे ये बिंदी लगाए वही वाले पोजीशन पर जाना है और फिर से ये वाले फ़ोटो पे क्लिक करना है नीचे वाले पे और फिर से चाबी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपको वही पोजीशन पे करना है, सेम पोजीशन पे। उसके बाद हम एक प्लस यहाँ पे कर देंगे और वीडियो को थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि अच्छे से आपको दिखाई दे। और यहाँ पे इसको भी खिसकाते हुए इधर कर देंगे। आप देख रहे हो, इस साइड कर देंगे तो हम 3 हो जाएंगे, बोले तो ट्रिपल रोल। तो हम ट्रिपल रोल में हो जाएंगे। तो हम वीडियो को आपको प्ले करके दिखाते हैं ये कैसा ओपन होगा। ट्रिपल रोल हमारा आप देख रहे हो कुछ ऐसा ओपन हो जाएगा। अब बारी आती है यहाँ पर कबूतर ऐड करने का। तो यहाँ पे हम कबूतर ऐड करेंगे इस पोजीशन से, यहाँ पे जहाँ से हमारा फ़ोटो स्टार्ट होता है ये वाला, उसी पोजीशन पर आना है। लेयर पे क्लिक करना है, फिर से मीडिया वाले ऑप्शन पर हमको आ जाना है। मीडिया वाले ऑप्शन पर आने के बाद कबूतर का ग्रीन स्क्रीन वीडियो ऐड करेंगे। ये ग्रीन स्क्रीन वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। दोनों जो कबूतर है दोनों ग्रीन स्क्रीन वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो हम इसको जूम करते हुए क्रोमा की पर जाएंगे और इसको कर देंगे इनेबल। की कलर आपका ग्रीन ही रहना चाहिए। इनेबल करके आपको यहाँ पर भी इसको थोड़ा सा सेटिंग मार देना है और यहाँ पे जो कबूतर के ऊपर हल्का फुल्का ग्रीन दिखेगा पूरा एकदम अच्छे से हाइड कर देना है। तो अगर आपको सेटिंग नहीं आ रहा है तो मेरा कॉपी कर लेना। एक पे मैं 60, यहाँ पे कितना 65 है फर्स्ट वाले पे और सेकंड वाले पे 31। तो आप ये कॉपी कर देना। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे ग्रीन कलर बिल्कुल हाइड हो चुका है। अब हम इसको क्या करेंगे, छोटा कर देंगे। ऐसा छोटा करके ऊपर सेट कर देंगे अपने ऊपर। यहाँ पे देख रहे हो छोटा कर दिया हमने बिल्कुल, और छोटा कर देंगे इसको हम और अपने ऊपर सेट कर देंगे। ये हमारा पहला वाला होगा। अब हमारा जो ट्रिपल रोल खुलता है तो हमको 3 कबूतर लेना है। फिर से लेयर पर जाएंगे, मीडिया वाले ऑप्शन पर जाएंगे और यहाँ पे स्पर्ड किया था हमने एक और कबूतर का, जो आपको वीडियो डाउनलोड है, मतलब जो आपको लिंक दी है वहाँ से जो डाउनलोड किए उसको यहाँ पे फिर से ऐड कर लेना दूसरे वाले एंगल से। ये जो कबूतर है यहाँ पे दूसरा एंगल से उड़ रहा है तो हम इसको भी क्रोमा की से हाइड करेंगे ग्रीन कलर। तो यहाँ पे क्रोमा की इनेबल कर देंगे, की कलर ग्रीन ही रहना चाहिए। इनेबल करने के बाद इसका भी सेटिंग मार देंगे हम थोड़ा सा। यहाँ पे पहला वाला 31 रख लेते हैं और दूसरा वाला आपको उतना रख देना जितने में ग्रीन कलर पूरी तरह से हाइड हो जाए कबूतर के ऊपर। तो हमारा ग्रीन कलर हाइड हो चुका है और दूसरा वाला है 62। तो यहाँ पे हम इतना रख दिए। अभी हमको क्या करना है, जो दूसरा वाला हमने ग्रीन कलर कबूतर का हाइड किया है इसको हम छोटा करेंगे और छोटा करेंगे और यहाँ पे साइड में सेट करेंगे इसको। यहाँ पे साइड में आप देख सकते हो यहाँ पे सेट करके थोड़ा सा आगे का पोजीशन लेंगे। आगे का पोजीशन हम क्यों ले रहे हैं, क्योंकि हमारा जब ट्रिपल रोल ओपन होगा उसके ऊपर हमको कबूतर को सेट करना है। जो दूसरा कबूतर है ग्रीन यहाँ पे हम इसको ओपन कर लिया। अब हम कबूतर को नीचे कर लेते हैं। जो पहला वाला कबूतर है उसके बराबर ही रहना चाहिए तो हम इसको कर लेंगे नीचे। उसके बाद आपको इसको डुप्लीकेट कर देना। तो इसी लेयर पे क्लिक करके रखना है, 3 डॉट वाले ऑप्शन पर जाना है, इसको कर देना है डुप्लीकेट। तो क्या होगा, ये जो अलग एंगल में कबूतर है ये 2 हो जाएंगे, एक के पीछे एक। तो हम क्या करेंगे, इसको जो है जो दूसरा वाला हमने लेयर अभी डुप्लीकेट किया उस पर क्लिक करेंगे दूसरे डुप्लीकेट वाले पे और यहाँ पे इसको इस साइड में लेकर जाएंगे। और यहाँ पे इस साइड में ले जाने के बाद यहाँ पे जो बहुत सारे ऑप्शंस दिख रहे हैं आप देख सकते हो साइड में इतने सारे ऑप्शंस हैं। हम इसमें जाएंगे और यहाँ पे जाएंगे रोटेट मिररिंग पे और यहाँ पे ये वाला जो हमारा मिरर है इस पर क्लिक कर देंगे तो इसका एंगल और इसका जो फेस है इस साइड हो जाएगा कबूतर का। तो हमारा तीनों कबूतर अभी अच्छे से सेट हो चुका है। अभी आपको इसको थोड़ा सा पोजीशन दे देना, जो लास्ट वाला है यहाँ पे इसका पंख नहीं दिख रहा है तो हम इसको अच्छे से सेट कर लेंगे। अभी सेट करने के बाद आपको क्या करना है, जो वीडियो आपने अभी बनाया ये पहले नहीं होगा क्योंकि हमने इतना सारा इसमें लेयर ऐड किए तो काइनमास्टर सपोर्ट नहीं कर पाता है वो। अगर आपका फ़ोन बहुत ज़्यादा प्रोसेसिंग वाला और अच्छा फ़ोन है, ज़्यादा रैम वाला है तो सपोर्ट कर लेगा, लेकिन मेरा फ़ोन उतना भारी नहीं है तो इसमें सपोर्ट नहीं करता है। तो हम क्या करेंगे, सीधा वीडियो को सेव कर देंगे। टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है, बस ये काइनमास्टर सपोर्ट नहीं करता है। सेव करने के बाद ये प्रॉपरली चलने लगेगा, एकदम अच्छे से वर्क करने लगेगा। तो गाइज़ मैं वीडियो को सेव करके आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। अगर प्ले होगा तो गाइज़ 1 लाइक तो बनता है। इतनी मेहनत करके आपके लिए वीडियो बनाते हैं, अगर आप लाइक करते हो तो आपकी वजह से ये वीडियो दूसरे तक जाती है और मेरे चैनल को अगर आप सब्सक्राइब करते हो तो मुझे इससे खुशी मिलती है और वीडियो बनाने में अच्छा लगता है। तो हम यही वीडियो अभी आपको प्ले करके दिखाएंगे। तो हम ये वाला फ्रेम लेते हैं, ये बीच वाला फ्रेम लेके और मीडिया वाले ऑप्शन पर जाएंगे और अभी जो हमने वीडियो एक्सपोर्ट किया था, बोले तो सेव किया था, उसी पे क्लिक करके ये आप देख सकते हो इस वीडियो पे क्लिक करेंगे और आपको हम प्ले करके दिखाएंगे। साथ में हम इसको स्लो मोशन भी करेंगे।
तो यहाँ पर मैं वीडियो को प्ले कर लेता हूँ और कोई भी दिक्कत नहीं आएगी इस वीडियो को प्ले होने में। आप देख सकते हो अब हम क्या करेंगे, थोड़ा छोटा वीडियो इसीलिए इसको स्लो मोशन करके लंबा कर देंगे। तो आपको वो पोजीशन पकड़ना है जहाँ से ये कबूतर निकलते हैं, वो पोजीशन पकड़ना है बिल्कुल। और यहाँ पे आने के बाद सीजर वाले बोले तो कैंची वाले ऑप्शन पर जाना है इस पोजीशन पर और स्प्लिट एट प्ले हेड कर देना है। तो ये 2 पार्ट में हो जाएगा और हमारा जो लास्ट वाला पार्ट है उस पर क्लिक करेंगे, स्पीड वाले ऑप्शन पर जाएंगे और स्पीड इसको कर देंगे इधर यहाँ पे 0.25x कर देंगे और ये थोड़ा स्लो मोशन में हो जाएगा और वीडियो और भी अच्छा बन जाएगा। तो आप देख सकते हो वीडियो हमारा स्लो मोशन में हो चुका है और बन के तैयार हो चुका है टिकटॉक पर अपलोड करने के लिए। तो हम इसको यहाँ पे करेंगे शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक और शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको कर देना है स्पॉट और वीडियो को कर देना है अपलोड। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना और वीडियो पे कमेंट करके बता देना कि कैसा लगा।